अभिनेता कम बा, लेकिन जो नेता बा उनमें क्लास 1 के नेता जुझारू व्यक्तित्व के धने ये बानी ओकर नाम बनल बा। समय तो बड़ा कम बा, कहीं कहीं हमारे कार्यक्रम भी बा, सब हमने बानी, लेकिन कोर्ट के आदमी दिमाग पे रहा। लेकिन इस जुझारू व्यक्तित्व को पहचानने वाले हमारे भाई चंपारण में कम है। नेता किसको बनाया जाए? ब्रज बिहारी जी भी नेता हो गए, शशि बाबू भी नेता हो गए। नेता के गुण एक्चुअल तो नेतृत्व करे के जो क्षमता बा उना शशि बाबू में बा, अपने बिहारी जी गुजरिया नेतृत्व करे के क्षमता अगर देखे के चाहते नहीं तो राजधानी पटना में जाए, आज व्यक्तित्व के छवि देखे बाबू सिंह जी के नाम जो बा लाल बाबू एक्चुअली यहाँ के बाबू पूरा बिहार के बाबू काम के बाबू। हम तो कई बार बड़े भाई के मोहल्ले भी भाई, चलिए विषयांतर हम ना करें। लाल बाबू सिंह जी विधानसभा में कैसे जाए, सत्ता पर कैसे सत्तासीन होकर सुगौली विधानसभा के विधायक केंग होकर एपर ई संगोष्ठी हमनी के आए भाई बा जेमे रीढ़ का हो कार्य करता। मान लीजिए रीढ़ बा बैकबोन बा और ये काम ना करी पीछे तो शरीर खराब रही। तो नेताजी का भी पूंजी का बा पैसा ना, कार्यकर्ता के पूंजी का बा बूथ। कहाँ कार्यकर्ता रही? बूथ पर। तो बूथ पर कैसे मजबूत बूथ हुई, कार्यकर्ता कैसे मास लेवल पर जुड़ी, जनता में प्रचार प्रसार हुई, ग्रामीण जनता भाई बंधु कैसे ही बात के समझी कि लाल बाबू सिंह जी के मदद कैसे करके बूथ के मजबूत कर जाओ। जब बूथ मजबूत हो जाए तो कार्यकर्ता मजबूत हो जाए, और बूथ कार्यकर्ता मजबूत हो जाए तो नेता मजबूत हो जाए, और जब नेता मजबूत हो जाए तो सत्ता मजबूत हो जाए। अब रहा कि इस व्यक्तित्व को निखारने में लोगों के भी अहम भूमिका बा। जनता जनार्दन ही सर्वोपरि बा। तन मन धन से बूथ पर अडिग होके बूथ पर माने जोड़ के मेंबर के जोड़ के अधिक प्रचार प्रसार करके मेहनत के बल पर सत्ता में